आज हमने रिपेयर किया है MI का ये टीवी, जिसका कि मॉडल नंबर है L40M7। यहाँ पर आप देख पा रहे हो। और इसके अंदर साउंड का इशू आ रहा था, इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा था। यहाँ पर हमने आउटपुट चेक की, कुछ भी नहीं था इसके आउटपुट पर। एंड हमने ये 2 रेजिस्टेंस लगा करके कुछ कनेक्शन किया हुआ है। क्या किया हुआ है, कैसे किया हुआ है, क्लास D एम्पलीफायर है, पहले बता दूँ तो ऐसे तो ये नहीं मानता। तो बाकी अगर आप जानना चाहते हो कि ये मैंने क्या किया है, कैसे किया है, क्यों किया है, तो आप उसके लिए हमें कमेंट करें। जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे हम इस चीज़ के ऊपर वीडियो नहीं बनाएंगे। काफ़ी वीडियोस बना लिया आपके लिए, आप देखते जाते हो नहीं ना, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो, वीडियो को लाइक शेयर कुछ भी नहीं।